ये अभी नाज़रीन जैसे कि लॉकडाउन के मामला आते हैं, ट्रेनें वगैरह बंद हो रही हैं, बसें भी बंद हो रही हैं। सिचुएशन ये है, फरीद एक्सप्रेस ट्रेन है, उसमें उसका एसी पार्लर है ये, और ये यहाँ पे इस टाइम बिल्कुल सन्नाटा है, यहाँ पे कोई नहीं है। और ये जो है तरफ से नुकसान हो रहा है हमारा, ट्रेनें रुक गई हैं तो देख सकता है। इकोनॉमी में तो आप देखेंगे ना, इकोनॉमी में सिर्फ आपको ये मिलेगी, ठीक है, और उस तरफ ये आपको बर्थे वगैरह ये मिलेंगी, लेकिन उसमें एसी नहीं होगा आपके पास। ये दिखाओ मुझे, ये एसी उसमें नहीं होगा। अभी हम आपको इकोनॉमी भी दिखाते हैं, अगर इसमें एसी स्लीपर हुआ तो वो भी दिखाते हैं।